बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई छींके तो अल्हम्दुलिल्लाह कहे और उसका भाई या उसका साथी यरहमुकिल्लाह कहे। जब साथी यरहमुकिल्लाह कहे तो उसके जवाब में छींकने वाला यहदिकुमुल्लाहु व युस्लिह बालकुम कहे। सही बुखारी हदीस नंबर 6224।